आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे आंट स्पोर्ट के मैकेनिकल कीबोर्ड की। ये मैकेनिकल कीबोर्ड अराउंड 2300 का आता है और ये मैंने अपने फ्रेंड के लिए ऑर्डर किया था। इसमें न्यूमेरिक कीपैड नहीं आता। स्टिल ये काफ़ी अच्छा चीप एंड बेस्ट मैकेनिकल कीबोर्ड है जो RGB लाइटिंग भी सपोर्ट करता है। तो चलिए बढ़ते हैं अनबॉक्सिंग की तरफ। अगर आप इस प्रोडक्ट को ख़रीदना चाहते हैं तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक का बटन दबाएं। लाइक बिल्कुल फ्री है। अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो वो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। अगर आप ऐसी ही वीडियो और भी देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू। मिलते हैं आपसे नई वीडियो में।